Hello students, welcome to my YouTube channel Integrated Physics Studies IPS. एथरे मु ऑलरेडी +2 सेकेंड ईयर सिलेबस कंप्लीट कर सारी एवं मु +3 CBCS ऑनलाइन क्लासेस रो वीडियोज गुड़ा अपलोड करी जदि भल लगिला ताहले लाइक करदेव और सब्सक्राइब करदेव जो वीडियोज गुड़ा मु अपलोड करी तार नोटिफिकेशन पाई एठी बेल आइकन को ऑल रे सेट करदेव गोटे इंपोर्टेंट जिनस वीडियोज ऊपर एठी जो 3 डॉट्स देखुच तार क्वालिटी एठी देख बाय डिफॉल्ट 360 अच्छी तुम ताकू बढ़े पार एठी एडवांस रे क्लिक करी तुम रिजोल्यूशन बढ़े पार प्रति वीडियोज रे मु PDF लिंक देवी ताकू एठी ड्रॉप डाउन लिस्ट रू तुम क्लिक करी डाउनलोड करि परिबा PDF को लास्ट रे एठी जो मोर चैनल नेम अच्छी या क्लिक करी तुम एठी प्ले लिस्ट को जाई मु प्रति वीडियोज को यूनिट वाइज एज पर सिलेबस सजाई रखी तुम सर्च करि परिबो। ओके, थैंक यू। हेलो स्टूडेंट्स, आज टॉपिक रे हमें देखिबा वेव नेचर ऑफ पार्टिकल्स ता सहित वेव पार्टिकल डुअलिटी व्हिच विल लीड टू कॉम्प्लीमेंटारिटी। सो प्रथमे वेव नेचर ऑफ पार्टिकल्स देखिबा। देखो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जोटा आमे देखिला सेथिरे देखा गला जे जेतेबेले गुटे इनसीडेंट होची गुटे इलेक्ट्रॉन ऊपर गुटे फोटोन ताले कोन हबो ए इलेक्ट्रॉनटा मेटल सरफेस रु बाहर को पळे आछी। अच्छा, ये जो इलेक्ट्रॉनटा जो बाहर को आसीला केतेबेले एटा संभव जेतेबेले आमे गोटे हाई एनर्जी और हाई मोमेंटम रो गोटे पार्टिकल व्हिच इज द प्रॉपर्टी ऑफ मैटर ताकू बाड़ेबा इलेक्ट्रॉन सहित। ओके, व्हेन दिस पार्टिकल नॉक्स देम आउट ऑफ द ऑर्बिट हला काइना इलेक्ट्रॉनटा तो न्यूक्लियस रो चारिपटे गोटे स्पेसिफिक ऑर्बिट रे घुरुथबो ना, तेणु करी आमे जदि लाइट को केवल वेव मोशन बोली कंसीडर करूचु ताहले आमे एसोसिएट करि परिबा कि मोमेंटम को। देखो एठी आमे लगेबा जदि आइंस्टाइन्स मास एनर्जी रिलेशन देन यू कैन से दैट यस एनर्जी कैन बी ट्रीटेड टू बी इक्विवेलेंट टू अ सर्टेन मास बिकॉज रिलेशन हैला E इक्वल टू mc² और मास m इक्वल टू E/c²। दस फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को आमे एबे एक्सप्लेन करि परला इफ वी असाइन द डबल कैरेक्टर माने डुअल नेचर ऑफ योर एनर्जी एंड मैटर काको ना फोटोन को विच आर द फंडामेंटल पार्टिकल ऑफ योर लाइट। ओके, सो ये जो जिनस को नहीं कि आपको गोटे बेसिक आइडिया नेले लुइस डी ब्रॉगली कौन से बेसिक आइडिया नेचर लव्स सिमेट्री है यही आइडिया को नहीं कि ये होचंदी जने फ्रेंच साइंटिस्ट यही आइडिया को नहीं कि से इंट्रोड्यूस कले द आइडिया ऑफ मैटर वेव्स इन 1920। अकॉर्डिंग टू हिम light being wave motion can also behave like matter, then why cannot matter behave like waves? एबे उल्टा जिनसटा काहे कि हेई परिबनी हला लाइटटा जदि पार्टिकल भलिया मैटर भलिया बिहेव करछि ताले मैटर भी वेव भलिया काहे कि बिहेव करबनी। सो एटा को लुइस डी ब्रॉगली प्रपोज कले। सो ए जो प्रपोजल को से साबित करा पई किछटा आर्गुमेंट रखिले। ही आर्ग्यूड दैट if we have to explain certain property of a particle which is in motion then it will exhibit only by waves and we can assume the material particle to be equivalent to a wave. Suppose तार जदि wavelength है lambda ताले लुइस डी ब्रॉगली कहले this wavelength lambda is equal to the ratio of Planck's constant and momentum that is h by p or h by mv हला m हे गला तमरा relativistic mass बी गला तमरा वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल। सो ए जो रिलेशन या को कहा जाए द डी ब्रॉगली वेव इक्वेशन है। सो ए इक्वेशन तमरा कौन देखौची इट विल इंडिकेट द वेवलेंथ एसोसिएटेड विथ द पार्टिकल इन मोशन है। सो देखो एठी हमें डी ब्रॉगली वेव को देखि पारछु एठी गोटे पार्टिकल अछि सपोज हैविंग मास m जदि केवल पार्टिकल कहबा ताले ए स्पेसिफिक पोजीशन रे केवल रहिला इट कैन नॉट मूव फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर है आ नहीं जदि ए पार्टिकल एबे हमें जदि वेव भलिया जदि बिहेव करबा ताले देखो एबे ये स्प्रेडिंग हे जाउची है। स्प्रेडिंग जो होउची देखो मैक्सिमम पिकटा को जगह रे आछी जो जगह रे पार्टिकल रो रहिबार संभावनाटा बेसी अछि प्रोबेबिलिटी जोठी
बेसी अच्छी. So the amplitude of de Broglie wave at any point is proportional to the probability of finding the particle at that point. है जदि एबे कहबा ये पार्टिकल जदि मूव करथांता सपोज तळ ऊपर मूव करथांता ताहले कोन हबो प्रोबेबिलिटी एई मझी जगह रे ही बेसी साइड रे कम जदि राइट लेफ्ट मूव करिवो ताहले जेते दूर को जीवो प्रोबेबिलिटी कमी कमी जीवो बोथ साइड रे तेणु करी एई भलिया हमें गोटे वेव हिसाब रे एई पार्टिकल रो मूवमेंट को एसोसिएट करि परिबा. Okay, and the wavelength of this de Broglie wave will be smaller a जो relation to lambda equal to h by mv if the mass of the particle is large or velocity of the particle is large. Okay, now let us see the wave particle duality which will result in the complementarity. देखो complementary माने कौन सपोज आम जेकोसी दुईटा ऑब्जेक्ट नेला एवं गोटे ऑब्जेक्टर एब्सेंस रे अन्य ऑब्जेक्टटा ताकू फुलफिल करिवो दैट मीन्स कॉम्प्लीमेंट करिवो हैला और भरपाई करिवो सो ताकू कॉम्प्लीमेंटरी कहा जाए. देखो आमे जो वेव आ पार्टिकल एस्पेक्ट जदि नेबा मैटर रो दे आर एक्चुअली कॉम्प्लीमेंटरी रादर देन कॉन्ट्राडिक्टरी से माने निज को निजे कॉन्ट्राडिक्ट करिवेनी अपोज करिवेनी रादर कॉम्प्लीमेंट करिवे सहयोग करिवे काहे कि देखिबा आपको देखो बोथ दीज एस्पेक्ट्स आर नेसेसरी फॉर कंप्लीट पिक्चर ऑफ ए सिस्टम. जदि आमे एग्जांपल नेबा डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट रो एई एक्सपेरिमेंट कोन होउची ना इलेक्ट्रॉन्स व्हिच आर ऑब्वियसली पार्टिकल्स दे आर इंसिडेंट ऑन ए निकेल क्रिस्टल हैला. सो या द्वारा जो पैटर्न टा क्रिएट हैला कौथर पैटर्न ना स्कैटर्ड जे हेगला तुमरो इलेक्ट्रॉन रो हैला फ्रॉम द क्रिस्टल सेठू गोटे पैटर्न टे क्रिएट होउची एंड दिस पैटर्न वाज ऑब्जर्व्ड ऑन ए स्क्रीन एंड इट वाज फाउंड टू बी अ हम्प हैला गोटे हम्प बढ़िया देखा गला. सो व्हिच मे बी as if the diffraction of the scattered waves are taking place from the planes of the nickel crystal. Okay, so diffraction hochi. So diffraction is property of what? It's a wave property. Now the superposition of these scattered waves produce a hump on the screen. So this is a wave characteristic jemti koili where we have incident electrons on the crystal which is a particle characteristics. ओके सो फास्ट है आम वेव कैरेक्टरिस्टिक देखला सेकेंड है आम ए पार्टिकल कैरेक्टरिस्टिक बिकज इलेक्ट्रॉन इज ए पार्टिकल ना. ओके सो पार्टिकल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैटर भी पळे आसला. सो एबे कौन देखागला इट फॉलोज दैट द सेम एक्सपेरिमेंट यूज्ड फॉर पार्टिकल नेचर ऑफ मैटर also give you the wave nature of matter माने ठीक तार उल्टा दैट मीन्स कॉम्प्लीमेंट कर देला. thus the particle and wave nature of matter gives a complete description of the same system. Hence we can say that the wave and particle nature of matter are complementary to each other rather than contradictory. Okay, Thank you.